अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? सब ठीक हैं? तो दोस्तों अभी हम जो बनाने वाले हैं वो है, आपने अक्सर देखा होगा जब आप हॉस्पिटल में गए होंगे तो जो ऑपरेशन थिएटर होता है उसके बाहर दो लाइटें लगी होती हैं, एक ग्रीन और एक रेड। तो आज हम ये बनाने वाले हैं। ग्रीन लाइट का जब ग्रीन लाइट जल रही होती है तो इसका मतलब ये होता है कि ऑपरेशन थिएटर में कोई मरीज़ नहीं है और वहाँ पे कुछ नहीं हो रहा। तो जब रेड लाइट ऑन होती है तो इसका मतलब ऑपरेशन थिएटर में मरीज़ मौजूद है और ऑपरेशन जो उसकी सर्जरी वगैरह हो रही है। तो इसमें जो किसी बंदे को अंदर जाना अलाउ नहीं होता। तो आइए हम आप आज स्टार्ट करते हैं ये सर्किट कैसे बनेगा और कैसे बनाएंगे। तो सबसे पहले हमको एक 2 वे स्विच चाहिए होगा और एक सिंगल वे स्विच चाहिए होगा। उसके बाद 2 बल्ब होल्डर चाहिए होंगे और एक ग्रीन और रेड लाइट चाहिए होगी और थोड़ी बहुत तार चाहिए होगी इस सर्किट के लिए। तो आइए शुरू करते हैं इसकी ड्राइंग और वो सिस्टम कैसे बनेगा ये। तो फ्रेंड इसकी सर्किट डायग्राम पहले देख लें। ये 2 वे स्विच है और ये सिंगल वे स्विच है। सिंगल वे स्विच के एक पॉइंट पे हम पॉजिटिव सप्लाई के लिए तार लगा देंगे और दूसरे पॉइंट से निकाल कर एक वायर लगा कर इसको 2 वे स्विच के सेंटर वाले पॉइंट पे लगा देंगे। उसके बाद 2 वे स्विच के एक पॉइंट से जो नीचे वाला पॉइंट है वहाँ से हम तार लेंगे और उसकी जो रेड बल्ब है उसको हम पॉजिटिव दे देंगे और जो 2 वे स्विच के ऊपर वाला पॉइंट है वहाँ से फेज हम निकाल के हम इसको दे देंगे ग्रीन लाइट के लिए बल्ब होल्डर को। तो दोनों की न्यूट्रल हम कॉमन करके उसको हम यहाँ सप्लाई के लिए ले आएंगे। तो ये है इसकी सर्किट डायग्राम। तो आइए हम अब फिजिकली इसको बना के देखते हैं कि आया ये बनता है या नहीं। ये है हमारा आज का सिस्टम। एक 2 वे स्विच है और एक सिंगल वे स्विच है। इसके हम वायरिंग करेंगे। सबसे पहले हम सेंटर वाली इसको हम देते हैं। डायग्राम के मुताबिक हमने एक तार इसकी लगा दी है। स्विच की और अब हम इसको दे देंगे सप्लाई के लिए, यहाँ पे पॉजिटिव दे देंगे। वो तार लगा देंगे इसकी। उसके बाद हम लैंप होल्डर लेंगे, बल्ब होल्डर। अभी इसके बल्ब निकाल देते हैं और इसमें हम जो है इसके पॉइंट खोल लेते हैं। पेज खोलने के बाद हम इसमें लगाएंगे तारें। ये जो न्यूट्रल हमने इसमें लगा दी है इसमें एक बार हम फेज के लिए लगा देंगे। हम ये न्यूट्रल वाली तार है हम दूसरे बल्ब होल्डर के पॉइंट में लगा देंगे, एक पॉइंट में लगा देंगे। एक तार हम ये दे देंगे और एक तार हम इलेक्ट्रिक देने के लिए इसको दो तारों को इकट्ठा लगाना पड़ेगा यहाँ पे लूपिंग करने के लिए। दोनों लैंप होल्डर न्यूट्रल कॉमन कर देंगे। आप इसको जोड़ भी लगा सकते हैं ऐसे, जहाँ से न्यूट्रल आ रही हो। उसके बाद एक और फेज के लिए हम तार लेंगे, उसको हम लगा देंगे।
दूसरे पॉइंट में हम इसको सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद हम जो है ये जो 2 वे स्विच है इसके एक पॉइंट पे हम लगा देंगे। एक बल्ब की तरह और दूसरे पॉइंट पे हम लगा देंगे पॉजिटिव के लिए दूसरे बल्ब की तरफ। और न्यूट्रल के लिए हम यहाँ पे जोड़ लगा देंगे। उसके बाद हम इस पर टेप लगा देंगे ताकि कोई शॉर्ट सर्किट का चांस ना रहे। जैसा कि फ्रेंड आप देख रहे हैं हमारा तकरीबन सर्किट डायग्राम के मुताबिक हमारी वायरिंग तकरीबन मुकम्मल हो चुकी है। अब हम इनके बटनों को सीधा कर लेंगे। तो दोस्तों ये हमारी वायरिंग मुकम्मल हो गई है और हमने इनको सीधा वगैरह बटन को सीधा कर लिया है। तो ये हमारा मेन बटन होगा, इसको जब हम ऑन करेंगे तो हमारी ग्रीन लाइट जल जाएगी। और जैसे ही कोई मरीज़ वगैरह या कोई ऑपरेशन थिएटर में ऑपरेशन वगैरह स्टार्ट होगा तो अंदर से ये लाइट जला दी जाएगी। तो बाहर वाले बंदे को यही पता चलेगा कि अंदर ऑपरेशन हो रहा है या कोई सर्जरी वगैरह हो रही है। और जो ही वो ऑपरेशन वगैरह ख़त्म होगा तो ये डॉक्टर बाहर निकलेंगे, मरीज़ बाहर आएगा तो ये ग्रीन लाइट जल जाएगी। इसका मतलब ऑपरेशन थिएटर फ्री है, वहाँ अंदर कोई नहीं है। और जब हॉस्पिटल वगैरह बंद होगा तो यहाँ से इसको बंद कर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये था हमारा आज का प्रोजेक्ट। तो दोस्तों अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक एंड शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।